आपके साथ भी ऐसा ही होता है कि आपको साउंड इफेक्ट तो चाहिए बट आपको उसके नाम नहीं मालूम और YouTube पर सर्च करके आप थक गए हो, तो ये वेबसाइट आपके लिए, जहाँ पर आपको A to Z सभी प्रकार के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको ये वाला और ये वाला और फिर ये वाला साउंड इफेक्ट भी मिल जाएगा। और ये वेबसाइट काफी सिंपल है। सिंपली आपको इन हरे पीले लाल बटनों को दबाना है और साउंड इफेक्ट्स को सुनते जाना है और आपको जो साउंड इफेक्ट पसंद हो उसे सिंपली डाउनलोड कर लेना है।